Hello dear students, once again I welcome you all. Today we will discuss chapter number 5, coal and petroleum. So the first key point is natural resources. What are natural resources? Natural resources are the resources that are provided by the nature or the earth. There are two type on the basis of their availability. Availability ke base pe ye do type ke hote hain. Pehla hai inexhaustible natural resources. Inexhaustible natural resources, or we can say renewable natural resources, they are present in unlimited quantity in nature, say for example sunlight and wind. Second is exhaustible natural resources, or we can say non-renewable natural resources, they are present in limited quantity in nature, like example coal and petroleum. Next key point is fossils fuels. Fossils fuels are exhaustible natural resources that are formed from the decomposition of dead organic matter, say for example coal, petroleum and natural gas. How coal is formed? So here we will see the story of coal or formation of coal. About 300 million years ago, itne sau saal pehle, the earth had dense forest in low-lying wetland areas. To earth pe kya tha? Dense forest tha. Due to natural process like flooding and earthquake, these forests got buried under the soil. Natural calamities जैसे कि flood और earthquake के कारण क्या हुआ, ये forest जो है soil में दब गए. As more soil deposited over them, जैसे जैसे time निकलता गया soil उनके ऊपर और भी deposit होती गई. They were compressed और वो नीचे की तरफ दबते गए. The temperature also rose as they sank deeper and deeper. तो जैसे जैसे वो नीचे जाते गए वैसे वैसे उनका temperature भी बढ़ता गया और pressure भी बढ़ता गया. So under high pressure and high temperature, dead plants got slowly converted into coal. तो जो dead plant हैं वो convert हो गए किसमें, coal में. As coal contain mainly carbon, तो carbon होता है coal में mainly. The slow process of conversion of dead vegetation into coal, जो slow process है dead vegetation का कोल में कन्वर्ट होने का, जो स्लो प्रोसेस है, इसको हम कहते हैं कार्बोनाइजेशन. सिंस इट वॉज फॉर्म फ्रॉम द रिमेन्स ऑफ वेजिटेशन, सो कोल इज ऑल्सो कॉल्ड फॉसल्स फ्यूल. सो वेन कोल इज प्रोसेस, जब कोल की हम प्रोसेसिंग करते हैं तो हमें थ्री प्रोडक्ट मिलते हैं, सॉलिड, लिक्विड और गैस. द सॉलिड पार्ट इज कॉल्ड कोक, द लिक्विड पार्ट इज कॉल्ड कोल टार एंड द गैस इज कॉल्ड कोल गैस. सो वेयर इज कोक इज यूज एंड वॉट इज इट्स प्रॉपर्टी? तो कोक इज ब्लैक कलर सब्सटेंस, प्योर फॉर्म ऑफ कार्बन, राइट, एंड यूज इन मैन्युफैक्चरिंग ऑफ स्टील एंड एक्सट्रैक्शन ऑफ मेटल्स. सिमिलरली कोल तार इज ब्लैक थिक लिक्विड विद अनप्लीजेंट स्मेल एंड यूज एज ए स्टार्टिंग मटेरियल फॉर मैन्युफैक्चरिंग वेरियस सब्सटेंसेस. नेक्स्ट वन इज कोल गैस. कोल गैस इज अ फ्यूल प्रोड्यूस ड्यूरिंग द डिस्ट्रक्टिव डिस्टिलेशन ऑफ कोल. इट इज यूज एज फ्यूल इन मैनी इंडस्ट्री. Now we will see the formation of petroleum. Petroleum was formed from organism living in the sea. As these organism died, जो petroleum है वो किससे बनता है, उन organism से जो sea and oceans में present होते हैं. As these organism die, जैसे ही ये die होते हैं, their body settle down at the bottom of the sea. और उनकी body जो है sea के bottom में चला जाता है. Got covered with layer of the sand and clay. और जैसे जैसे time pass होता है, time निकलता है, वैसे वैसे इनकी जो body है वो cover हो जाती है एक layer से, sand और clay की layer से. तो layer by layer, as the time pass, layer over layer, layer deposited on their body. तो जैसे जैसे time निकलता है उनकी body के ऊपर layer दर layer बढ़ती जाती हैं. Over millions of years, absence of air and high pressure, high temperature transformed dead vegetation, dead organism into petroleum. तो जैसे समय निकलता है, high pressure और high temperature की वजह से dead organism किस में change हो जाते हैं, petroleum और natural gas में. The name is derived from the Latin word meaning rock. तो जो Latin word है petra, इससे petroleum word origin हुआ है, right? और इसका मतलब होता है rock. And oleum is meaning oil. Oleum का मतलब है oil. तो हम कह सकते petroleum means rock oil. Petroleum also called crude oil. And it is a fossils fuel. कैसे हम इसको drill out करते हैं? The hole is drilled in the earth crust. When it is reached the rock cap, the natural gas comes out first with a great pressure. तो सबसे पहले natural gas निकलती है जब हम drill करते हैं.
When the pressure of gas subsides, petroleum started flowing out due to the pressure of natural gas. तो उसके बाद फिर नेचुरल गैस के बाद क्या निकलता है? पेट्रोलियम. कहाँ यूज़ होता है? पेट्रोलियम प्रोडक्ट आर यूज एज ए फ्यूल, लुब्रिकेटिंग ऑयल, वैसलीन, पैराफिन वैक्स. प्रोडक्ट ऑफ पेट्रोलियम इज यूज फॉर मैन्युफैक्चरिंग कैंडल, पॉलिश, वैक्स पेपर एक्सेट्रा. सम ऑफ द बाय प्रोडक्ट ऑफ पेट्रोलियम आफ्टर प्योरिफिकेशन आर यूज इन प्रिपरेशन ऑफ मेडिसिन, ऑइंटमेंट, फेस क्रीम एंड कॉस्मेटिक्स. इसकी रिफाइनिंग कैसे करते हैं? द प्रोसेस ऑफ सेपरेटिंग ऑफ वेरियस कंपोनेंट ऑफ पेट्रोलियम ऑफ वन अनदर इज नोन एज द रिफाइनिंग ऑफ द पेट्रोलियम. पेट्रोलियम प्रोडक्ट के जो हम एक कंपोनेंट को दूसरे कंपोनेंट से अलग करते हैं, सेपरेट करते हैं, उसको कहते हैं रिफाइनिंग. दिस इज डन बाय द प्रोसेस, और ये सब किया जाता है एक प्रोसेस के थ्रू जिसको कहते हैं फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन, विच इज़ बेस्ड ऑन द फैक्ट दैट द डिफरेंट कंपोनेंट ऑफ पेट्रोलियम हैव डिस्टिंक्टली डिफरेंट बॉइलिंग पॉइंट. और इसकी जो बॉइलिंग पॉइंट हैं अलग अलग होते हैं हर एक कंपोनेंट के, इसलिए हम उनको अलग अलग डिस्टिलेशन चैम्बर में सेपरेट कर लेते हैं. दिस इज वॉट द वी कैन से फ्रैक्शनेटिंग कॉलम. यहाँ से हम क्रूड ऑयल को एंट्री कराते हैं, राइट. और क्रूड ऑयल यानी पेट्रोलियम जो रॉक ऑयल है उसको हम पास कराते हैं. अलग अलग टेम्परेचर पे हमें अलग अलग सब्सटेंस, अलग अलग कंपोनेंट ऑफ द पेट्रोलियम हमें मिल जाता है, जिसके यूजेस भी अलग अलग होते हैं. अब यहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम डिस्कस करते हैं, व्हाई पेट्रोलियम इज ऑल्सो नोन एज ब्लैक गोल्ड. ब्लैक गोल्ड क्यों कहते हैं पेट्रोलियम को? मैनी यूजफुल सब्सटेंस आर ऑब्टेंड फ्रॉम पेट्रोलियम. पेट्रोलियम से हमें बहुत सारे यूजफुल सब्सटेंस मिलते हैं, विच कैन बी यूज फॉर मैन्युफैक्चर ऑफ डिटर्जेंट, फाइबर, पॉलिस्टर, नेयॉन एक्सेट्रा ड्यू टू इट्स ग्रेट कॉमर्शियल यूज़. तो पेट्रोलियम से हमें बहुत सारे जो प्रोडक्ट मिलते हैं और इनके बहुत ज़्यादा कमर्शियल इम्पोर्टेंस है, इसलिए इसको हम क्या कहते हैं? ब्लैक गोल्ड. नेक्स्ट क्वेश्चन इज व्हाट आर द वेज सजेस्टेड बाय द पेट्रोलियम कंजर्वेशन रिसर्च एसोसिएशन. ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका फुल फॉर्म पूछते हैं. सो इन्होंने क्या सजेस्ट किया था हमें फ्यूल को सेव करने के लिए? इन इंडिया पेट्रोलियम कंजर्वेशन रिसर्च एसोसिएशन ऑफर द फॉलोइंग टिप्स एंड कंजर्व फॉर कंजर्वेशन ऑफ पेट्रोल एंड डीजल वाइल ड्राइविंग. तो ड्राइविंग करते समय हमें इन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए तो हम फ्यूल को जो है वो सेव कर सकते हैं. से फॉर एग्जाम्पल, हमें ड्राइव एट कॉन्स्टेंट स्पीड एज फार एज पॉसिबल. ड्राइव एट हाई स्पीड और स्लो स्पीड वेस्ट इज अ लॉट ऑफ फ्यूल. अगर बहुत ज़्यादा तेज चलाएंगे या बहुत स्लो चलाएंगे व्हीकल को तो उससे फ्यूल ज़्यादा खर्च होता है, तो हमें एक कांस्टेंट स्पीड में ही चलना चाहिए. नेक्स्ट है स्विच ऑफ इंजन इफ़ यू हैव टू वेट. अपने इंजन को स्विच ऑफ कर दीजिए अगर आपको ट्रैफिक लाइट में वेट करना है. चेक द टायर प्रेशर रेगुलरली. टायर का जो प्रेशर है उसको चेक करते रहिए. लो प्रेशर और हाई प्रेशर वेस्ट इज द फ्यूल. अगर टायर में बहुत ज़्यादा प्रेशर है या बहुत कम प्रेशर है उससे वेस्टेज होता है फ्यूल का. मेक श्योर दैट यू सेंड योर व्हीकल टू गैरेज फॉर रेगुलर मेंटेनेंस. और अपने व्हीकल का जो है वो रेगुलर मेंटेनेंस करते रहिए. सो दैट्स ऑल अबाउट द नोट्स इन दिस वीडियो. थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग.